बोलो गंगे मैया की जय। बोलो गंगे मैया की जय। हमारे एक फैमिली और था जो हमारे साथ में था, आ जाओ डॉक्टर मोहनलाल इधर इधर मेरे से प्लानिंग पीछे वाले, पीछे। और उनकी दो डॉटर्स और उनकी वाइफ। टोटल हमारी 6 जनों की टीम थी जो ये रिवर राफ्टिंग के लिए नहीं हमने वीडियो रिस्क चालू है लिया, बेटा। हमने साहस किया, एंड इट वाज नीचे रियली देखना हाँ। वंडरफुल। बहुत खूबसूरत एहसास था। आप और थ्रिल भी मेरे को भी इतना दो एक दो घूट। मैं भी जबरदस्त था कि डिहाइड्रेट फील कर रहा हमको पहले ड्यू पीना पड़ा हूँ। इधर देखिए भाई साहब। लेकिन रियली वी एंजॉयड इट। ये 16 किलोमीटर का राइड है, अराउंड 900 रुपीज समथिंग लेते, लेकिन पीपल इन माइंड बी वेरी राज मच केयरफुल। कोई नशा वगैरह करके मत जाइए, क्योंकि बहुत ही डेंजरस राइड होता है, और पहले से आपसे लिखा लिया जाता है कि इफ एनीथिंग हैपन्स टू यू ड्यूरिंग दिस राफ्टिंग पीरियड दे विल नॉट बी रिस्पॉन्सिबल। ऑल्दो एक कायक साथ में चलता रहता है, तो अगर कोई गिर जाता है, अगर वेव में या नाव पलटी हो जाती है, तो भी डरने की कोई आवश्यकता नहीं होती, क्योंकि इतना आर्मर फहराया हुआ होता है जिसकी वजह से आप डूबेंगे तो नहीं, लेकिन वो एहसास बहुत ही थ्रिलिंग रहता है। अवॉइड दैट एंड एंजॉय दिस पर्टिकुलर ट्रिप विथ आवर फ्रेंड्स एंड फैमिली, एंड इट्स रियली थ्रिलिंग। तो कभी भी अगर आप जाते हैं हरिद्वार ऋषिकेश, तो प्लीज़ इसका आनंद लीजिए। रिवर राफ्टिंग का बहुत ही मज़ेदार है, बहुत ही शानदार है। सिर्फ 700 से 900 रुपये के करीब चार्जेस लेते हैं। प्लीज़ गो एंड एंजॉय दिस ट्रिप विद अस, क्योंकि हम बहुत ही थ्रिलिंग गंगा मैया का एक्सपीरियंस कर रहे हैं। बोलो गंगे मैया की जय है, और आगे बढ़ते हैं। गंगे मैया की जय, भारत माता की जय। Okay, stop guys, stop. पूछो बस ऐसे ही। हाँ गंगा भैया की जय, बोलो बाबा। रिलैक्स रहना, टेंशन मत लो। इधर आ जाओ, साइड में आ जाओ, इधर आ जाओ। वाह भाई वाह, और किसी जाना है? कूद जाओ बेटा, मत डर मत डर। हाँ कूद जाओ भाई साहब। उल्टा है। बस रस्सी है पकड़ी, आप भी है पकड़ के कूद जाओ। घर जाके वो जाके टेंशन में। हाँ गंगा भैया वो तो कल डुबकी लगाई। डॉक्टर साहब आप आओ, फिर मैं आता हूँ। गंगा मैया जाओ जाओ जाओ। भाभी जी मत डरिए प्लीज। ऐसे ऐसे वे पे ले जाओ, ऐसे ठंड बहुत है।
Okay, stop guys, relax. उड़ा यार तुमको। कट मार। Forward, forward, forward. Forward guys, forward, come on. Run मार। बस ठीक है, अब आएगा। कट मारना अब आगे चल के। Forward, forward. कट मार। बस ठीक है, जाने दे। कट। कट मार। Okay, stop guys, relax. Stop here. सभी लोग one time loudly गंगे मैया की let's go forward. Come on, forward. मत मार, जाने दे। Fast forward guys, come on, faster. Fast forward. कट ले। रन मार। Forward guys, forward. Come on, forward. Forward guys, forward. Chilai guys, forward. Come on, forward. Go forward. Cut मार. Okay, stop guys, relax. Stop. Okay, stop team, relax. Stop guys. उसमें क्या बैलेंस बैलेंस का ही खेलेगा ना, डर नहीं। डर क्या, इसलिए तो सबको माउंटेन व्यू पिला दिया था मैं। ठंडी लग रही है भैया। बोलना है गंगे मैया की जय। लेट्स गो फॉरवर्ड। कम ऑन गाइस, फॉरवर्ड चलाइए। चालू है? हाँ। ओके, स्टॉप गाइस, स्टॉप टीम। स्टॉप में रोप को होल्ड करना है सभी ने। लेट्स गो फॉरवर्ड गाइस, कम ऑन फॉरवर्ड। बड़ी वाली वेव में जाके कट मार, वहाँ से कट ठीक है, जाने देंगे। कट मार, कट पर फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड, कट पे फॉरवर्ड फॉरवर्ड, कट फॉरवर्ड फॉरवर्ड, गो कट मार, forward guys, come on, forward, go forward, कट ले रन मार। Okay, stop guys, stop team, stop guys, relax। कैसा लगा गाइस रैपिड? मजा आया ना? वन टाइम लाउडली गंगे मैया की जय।
भैया की लेट्स गो फॉरवर्ड. चलाइए गाइस फॉरवर्ड. कम ऑन. मैम उल्टा चला रहे हो आप. फॉरवर्ड करो. पहाड़ की तरफ मत जाना. फॉरवर्ड फॉरवर्ड. सर रोप छोड़ कर चलाइए प्लीज. रोप छोड़ दो. कट मार कट मार. फॉरवर्ड फॉरवर्ड. कम ऑन फास्ट गाइस फास्ट. सर आगे से पीछे. कट मार कट मार कट मार. फॉरवर्ड फॉरवर्ड. कम ऑन गो फॉरवर्ड. कट पर कट पर. कट मार. Okay, stop guys, stop. Stop team, stop. Come on, boys, hurry up, teamwork. Come on. Okay, stop, stop, stop.